करने की कोशिश की है और ये पहलगाम का बहाना बनाकर पूरी दुनिया में ये पाकिस्तान को रुसवा करने की कोशिश की है, जिसमें मैं समझता हूँ कि इसकी ये ऐसी हरकत है जो पूरी दुनिया जान चुकी है और ये समझते हैं कि शायद पाकिस्तान कमज़ोर है और हम इस पर हमला करके शायद कोई मकसद हासिल कर लेंगे। उनको पता होना चाहिए कि एक पाकिस्तानी कौम जो है और पूरी पाकिस्तानी फ़ौज एक ऐसी कौम है जो दुनिया में टॉप प्रायोरिटी रखती है और मेरा ख्याल दुनिया में पाकिस्तान सबसे अच्छी फौजियों में शामिल होती है। हमारी फौजी अदारे ISI, MI और हमारे बाकी अदारे जिस तरह दुनिया में अपने मुल्क का दफा कर रहे हैं और जिस तरह इनकी वर्किंग है, ये पूरी दुनिया इसको मानती है और हमारी फौजी ताकत जो है भारत को भी पता है। हमारे अवाम अपनी फौज के साथ खड़े हैं, अपने अदारों के साथ खड़े हैं और जहां भी जरूरत पड़ी और जिस तरह भारत ने धमकी देकर हमारा आबी पानी बंद करने की धमकी दी है, ये उसकी भूल है। अगर उसने ये हरकत की तो हमारा बच्चा बच्चा इंडिया में घुसकर उनका खून पी जाएगा, क्योंकि ये हमारी बका की जंग है। क्योंकि पानी जो है किसी मुल्क की भी तरक्की और खुशहाली और उसकी जीने के लिए उसके लिए अहम है और ये कभी भी हमारा पानी नहीं बंद कर सकता। पूरी दुनिया ने देख लिया है कि जिस तरह ये कोशिश कर रहा है, इंडिया बदनाम हो चुका है पूरी दुनिया में। दुनिया को कायल नहीं कर सका और ये मैं अपने मीडिया को खराज तहसीन पेश करता हूं कि जिन्होंने पूरी दुनिया में दिन रात इस प्रोपेगेंडे को गलत साबित किया और साबित कर दिया कि इंडिया ये जो हरकत कर रहा है, जिस तरह ये अपनी कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान को बदनाम करने की, मीडिया अदारों के साथ बराबर का खड़ा है और इंशाअल्लाह ताला पूरी कौम अपने फौज और उसके अदारों के साथ खड़ी है। जब भी आवाज पड़ी, हमारा बच्चा बच्चा, नौजवान, बूढ़े सब पाकिस्तान के लिए अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडिया ने जिस तरह पाकिस्तान को दुनिया में बदनाम करने की कोशिश की है, उसी तरह उसको मुंह की खानी पड़ी है। सब आलमी दुनिया को पता चल गया है कि इसने सिर्फ पाकिस्तान का पानी बंद करने का बहाना बनाया है। ये जो वकूआ हुआ था सारी दुनिया को पता है, इन्होंने खुद ही करके कि खुद ही पाकिस्तान का नाम ले दिया। तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तानी फौज एक पेज पे खड़े हैं। हर तरीके से हम अपने मुल्क का दफा करना जानते हैं। हमारी फौज एक दफाई फौज है। हमने कभी भी किसी मुल्क पे हमला नहीं किया। जब हम पे हमला हुआ, इंशाअल्लाह ताला हम अपना दफा करना हमारी फौज भी जानती है और पाकिस्तानी अवाम जो फौज के साथ बिल्कुल शाना बशाना खड़ी है। और हम आलमी दुनिया से मुतालबा करते हैं कि जो सिंतास मादा है जिसको तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, उस पे अमल करवाया जाए। जिस तरह मादा हुआ है उस तरह रहना चाहिए, क्योंकि पानी की जो जंग है ये सबसे बुरी जंग है। हम अपने पानी बंद नहीं होने देंगे। हर सूरत हम अपने पानी का दफा करेंगे। हरियाणे ताजर पीर महल फौज ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਾਨਾ ਬਸ਼ਾਨਾ ਨਾਲ ਖੜੇ ਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਜਦੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮਾਰਜ਼ ਦੇ ਵਜੂਦ ਚ ਆਇਆ, ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਟਿਲ ਹੁਣ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਫੌਜ ਦੇ ਸ਼ਾਨਾ ਬਸ਼ਾਨਾ ਨਾਲ ਖੜੇ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿੱਦੜ ਭਪਕੀਆਂ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜੀ ਫੌਜ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਫਾ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਆਵਾਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੀ ਇਸ ਬਹਾਦਰ ਫੌਜ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਗਰ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੀ ਗਿੱਦੜ ਭਪਕੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਰਸਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਹਰ ਦਫਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਦੀ ਖਾਣੀ ਪਈ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਐਤਕੀ ਵੀ ਇਹ ਜ਼ਲੀਲੋ ਰਸਵਾ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਢੀਠਪਨ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹਜੇ ਵੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੰਨ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਲੇਕਿਨ ਆਰਮੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਭ ਰਸਵਾ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਦੀ ਖਾਣੀ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਆਪ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਅਦਾਰੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਆਪਣੀ ਪਾਕ ਫੌਜ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਕੇ ਸ਼ਾਨਾ ਬਸ਼ਾਨਾ ਫੌਜ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਜਾਨ, ਸਾਡਾ ਮਾਲ ਪਾਕ ਫੌਜ ਉੱਤੇ ਕੁਰਬਾਨ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਫੌਜ ਦੇ ਸ਼ਾਨਾ ਬਸ਼ਾਨਾ ਖੜੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਾਕ ਫੌਜ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।
جارحیت کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ پاکستان ایک مضبوط دفاعی ملک ہے اور ہماری فوج اپنے ملک کا دفاع کرنا جانتی ہے۔ ہم انڈیا کے ناپاک عزائم کو کبھی بھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ہمارا بچہ بچہ اپنی پاک فوج کے ساتھ ہے۔ ہم اپنی ملک کا اپنے فوج کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہیں گے۔ ہماری فوج زندہ باد، پاکستانی عوام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔